ये लड़का जब इस लिक्विड में केमिकल डालता है तो एक सुंदर बादल बन जाता है। फिर ये उससे बड़े डिब्बे में केमिकल डालता है तो उससे भी बड़ा बादल बन जाता है। लेकिन क्या होगा जब ये इस बड़े डिब्बे में केमिकल डालेगा? चलो देखते हैं। सबसे पहले तो ये इस डिब्बे को लिक्विड से भर लेता है और अब बारी आती है इसमें केमिकल डालने की। लेकिन अब आगे जो हुआ उसे देखकर तो आपके भी मेरी तरह होश उड़ जाएंगे। लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो आपको रास्ते में एक आईफोन मिलेगा। अगर विश्वास नहीं है तो लाइक सब्सक्राइब करके देख लेना और साथ ही कमेंट में अपना प्यारा सा नाम जरूर से लिखना। और फिर ये जैसे ही केमिकल डालता है तो लिक्विड रॉकेट जैसे उड़ जाता है। पगला गए हो क्या? आप डोली को इसके अंदर मत भेजो। अंदर दो मुंडी वाली चुड़ैल डोली को कैद कर लेगा। अरे छुटकी बेटा तुम चिंता मत करो, डोली के साथ में भी अंदर जा रहा हूँ। तब तो पापा आप दोनों को ही चुड़ैल बक्से के अंदर कैद कर लेगा। अरे बाप रे बाप, सच में छुटकी बेटा अंदर तो दो मुंडी वाले चुड़ैल है। डोली बेटा जल्दी बाहर आ।